मैं बना रहा हूँ एक ड्रिल मशीन। इस ड्रिल मशीन को बनाने के लिए पेन का पिछला हिस्सा को काट लेंगे और काटने के बाद एक मोटर ले लेंगे और मोटर के बाद एक हमें जरूरत पड़ेगी ड्रिल बिट की, जो आप देख रहे हो। ये 1.5 mm का ड्रिल बिट है और ये बहुत ही अच्छा से वर्क करेगा। तो आइए हम इसे असेंबल करते हैं। आइए, धन्यवाद। और हमारा देखिए ड्रिल मशीन बस बन के रेडी ही होने वाला है। बस हो ही गया। अब हम इसे बस टेस्टिंग करके देखेंगे चलता है या नहीं चलता है। वैसे तो उम्मीद तो है कि बहुत अच्छा चलेगी। ठीक है, धन्यवाद।